आज मैं आपको लर्ण कराने वाली वह है न्यूड मेकप तो हम किस तरीके से अपने वेस्टेंडेस के साथ मेकप होना चाहिए तो कई बार क्या होता है मेरे पास काफी सारा लिप्स्टिक का और एकदम डार्क सेट होने के कारण हम दोग उसको न्यूड चेट में किस तरीके स है कर दोड़ आइक करने के बात लिए तो इस तरीके से मैंने इसके ऊपर में एक लाइट शेट को अपलाई के अपलाई करने के पदा दे सकते हैं यूड लिफ्स्टी के पैट आइड़ी तो मैंने अब प्रिफर किया मेरा लाइट बटू का आयलाइनर अब यह लगा किदि के विश्टर लेस में काफी अच्छा लगता है लूग तो इससे पहले आपको लगाना है हाइलाइटर आपने आइस के उपर तो आई हाइलाइटर मैंने इसको लिया उसके बाद सबसे पहले मैं उसके बाद आपको क्या करना है ये ब्राउन का सेट आपको आइस के साइड वाले कॉणर पे लगाना है तह unters. आपका eyes highlight हो है और काफी अच्छा लगे eyeliner जब आप लगाए तो उसके बाद आपको क्या करना है दोनों eyes में इस तरह के से brown shade लगा के white shade को आगे की तरफ लगाना है तो इस तरह के से दोनों eyes में अच्छे से spade करने के बाद हम लेखे इस तरह के से smudge और spade होने के बाद आपको क्या करना है eyes थोड़ा सा natural दिखे तो मैंने क्या किया सबसे पहले एक लिया मैंने pink shade तो इस तरह के से उसमें उपर से इस तरह के से मैंने अपलाए किया और उसके बाद अपलाए किया यह blue color का eyeliner और यह shade आप अपने western dress के साथ आप carry कर सकते है जो काफी प्यारा और smokey लिखता eyes और दूसरे eyes में भी मैंने इस तरह के से अपलाए किया उसके बाद यह highlighter pink वाली जो था उसको मैंने eyes के नीचे लगाया ताकि वो natural देखे तो इस तरह के से आप भी अपने eyes को natural show करने के लिए इस तरह के से अपलाए कर सकते है और second है मैं eyebrows को highlight करने के लिए जो सुखा मेरे पास पड़ा हुआ था जिसको मैं फेकने वाली थी तो मैंने उसको फेका नहीं उससे dry जो मसकर है उसको मैंने eyes के लिए यूस के लिए और last product मैं यूस करूँगी वो है निविया का roll-on जिसको इस तरह के से आप यूस कर सकते है और काफी light और creamy सेटा है इसका जो liquid है और मुझे perfume से allergy है तो मैंने ये roll-on यूस किया so guys मेरा ये last look आप देख सकते हैं ये है मेरा nude makeup और so guys आज का मेरा hacks अच्छा लगा होगा तो please please सबसे पहले चानल को like करें, subscribe, take care and bye bye